हेलो गाइस, कैसे सब लोग आए हो? आप लोग बहुत अच्छे होंगे। तो आज हम ट्रैक्टर की पूरा नीसू देश वाला ट्रैक्टर जॉन डियर को रिपेयर करेंगे। तो अब हम आपको दिखाते हैं कैसे। तो आप लोगों को थ्री डॉट पर जाना है। तो यहाँ पे आके आप लोगों को हल्का सा टायर वायर बाहर कर लेना है। तो हमने देखिए कितना ज़्यादा है, 2 पॉइंट तक बाहर गया, 3 इंच तक ऊपर डाउन किया, 2.1 2.1 फिर हम आ चुके हैं टायर पे। टायर भी हमने ऊंचे कर दिए, तो हम चाकल से खुटाकर टायर कर देते हैं। तो ये टायर चाकल हो चुका है। तो अब हम आते हैं काटते हुए, इसमें हम आ जाते हैं। तो इसमें हम पावर बढ़ा देते हैं। तो आप लोगों को अब हम दिखाते हैं ट्रैक्टर की अपनी पूरी पावर, कितनी अपने ट्रैक्टर की पावर, कितनी पावर आ चुकी है अपने ट्रैक्टर के अंदर। तो आप लोग देख ही सकते हैं कितनी पावर आ चुकी है अपने ट्रैक्टर में। तो अगर आप लोग भी ऐसा करना चाहते हैं तो हमारे चैनल पे अपने नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और प्लीज़ बेल आइकन को ज़रूर दबाएं, ताकि हम ऐसे अभी नेक्स्ट वीडियो आपको हर रोज़ अपलोड करते